हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द माय चैनल ट्रेडिशनल फूड एंड फैशन। तो आज हम बनाने वाले हैं हरे प्याज और गाजर की एकदम टेस्टी और हेल्दी सब्ज़ी। आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। चलिए तो ये देखिए, यहाँ मैंने लिए हैं गाजर। इसे अच्छे से धोकर कट कर लिया है मैंने, ऊपर का थोड़ा सा छिलका निकाल कर। अब ये है हरे प्याज को भी अच्छे से धोकर कट कर लिया है मैंने। चलते गैस की ओर। यहाँ कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है। यहाँ डाला मैंने आधा चम्मच सरसों और 3-4 लहसुन की कलियाँ, और ये प्याज डाला है मैंने एक बारीक कट कर। प्याज को अच्छे से भूनने के बाद हम डालेंगे यहाँ एक टमाटर और लाल मिर्च पाउडर आधा चमचा हल्दी पाउडर और थोड़ा सा नमक डालकर अच्छे से प्याज और टमाटर को भून लेना है। ये देखिए, अब डालेंगे हम हमारे ये गाजर को अच्छे से मसालों के साथ मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद अभी हम इसे ढककर ऐसे ही 1-2-3 मिनट तक पका लेंगे गाजर को। ये देखिए, चलो 3 मिनट हो चुके हैं। देखते हैं हमारे गाजर अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर और 1-2-3 मिनट तक इसे गाजर को अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए 3 मिनट हो चुके हैं, अच्छे से पक चुके हैं हमारे गाजर, एकदम सॉफ्ट बन चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मूंगफली का पाउडर। इससे हमारी सब्ज़ी में टेस्ट बहुत अच्छा आएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, अब डालेंगे हमारे ये हरे प्याज डालकर थोड़ा सा हमें मिक्स कर लेना है। और एक बार इसे हम ढककर 1-2-3 मिनट तक ऐसे ही स्टीम कर लेंगे। ये देखिए, ताकि हमारा प्याज जो है थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए, बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है हमारी सब्ज़ी। निकाल लेते हैं एक सर्विंग प्लेट में। बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स, आप बनाकर ज़रूर देखिए। चलिए तो फिर मिलती है इसी नई रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय, शुक्रिया।